अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ पे तो एक भूत आया था। और देखो, हमारे मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों को कैसे मिट्टी में दबा दिया। देखो बच्चों, दोनों ट्रॉलियां यहाँ मिट्टी में पड़ी हुई है। अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ तो हमारे मिनी ट्रैक्टर भी उल्टे मिट्टी में दबे हुए हैं। देखो बच्चों, भूत ने इन दोनों मिनी ट्रैक्टर को उल्टा कर दिया। चलो बच्चों, हम इनको सीधा कर देते हैं। देखो बच्चों, ये हमारा HMT ट्रैक्टर और ये फार्म ट्रैक्टर। अरे बच्चों, ये देखो, इन दोनों ट्रैक्टर के तो आगे वाले टायर ही नहीं हैं। लगता है वो भूत अपने साथ इन दोनों के टायर भी लेके चला गया। देखो बच्चों, अब टायर के बिना हमारे ये दोनों मिनी ट्रैक्टर कैसे चलेंगे। अरे बच्चों, हमें तो इन दोनों ट्रैक्टरों के टायर उस भूत से लेके आने पड़ेंगे। पता नहीं बच्चों, उस भूत ने इनके टायर कहाँ रखे होंगे। चलो बच्चों, हम अपने जॉन डियर और HMT ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। इन दोनों मिनी ट्रैक्टर के टायर उस भूत से वापस लाने। चलो चलो ड्राइवर। अरे अरे ड्राइवर, रुको रुको, ये देखो, यहाँ हमारे आगे तो टायर पड़े हुए हैं। देखो बच्चों, कितने सुंदर टायर हैं। ये देखो, ये छोटे छोटे टायर किसके हो सकते हैं। देखो बच्चों, हमारे पास 4 टायर हैं, पर पता नहीं बच्चों ये किस गाड़ी के टायर हैं। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पे ये मिट्टी में दबी हुई कौन सी गाड़ी है। चलो चलो, इसे मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं। देखो बच्चों, ये गाड़ी तो कितनी सुंदर लग रही है। चलो चलो, इसे जल्दी से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो सुपर कार है, ग्रीन कलर में। देखो कितनी सुंदर लग रही है, और इसके तो 4 टायर हैं। फिर बच्चों, ये वाले टायर किसके हो सकते हैं। अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ पे तो 2 गाड़ियां हैं, और वो भी मिट्टी में दबी हुई। देखो बच्चों, ये टायर तो इन टायरों जैसे हैं। देखो बच्चों, चलो चलो, इन गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो है थार गाड़ी। देखो बच्चों, कितनी सुंदर थार गाड़ी, लेकिन इसके तो पीछे वाले टायर ही नहीं हैं। लगता है ये वाले टायर इसी थार गाड़ी के हैं। चलो बच्चों, इस गाड़ी को भी जल्दी से मिट्टी में बाहर निकाल देते हैं। ये देखो, अरे इसके भी पीछे वाले टायर नहीं हैं। ये टायर भी इसी के हैं बच्चों। देखो, इन दोनों थार गाड़ियों के टायर हम अटैच कर देंगे। चलो, ये देखो बच्चों, हमने इन दोनों थार गाड़ी को रेडी कर दी। देखो बच्चों, ये थार गाड़ियां तो कितनी सुंदर है। अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ पे तो कितनी सुंदर सुंदर गाड़ियां हैं। अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ तो ऑटो रिक्शा टूटा हुआ पड़ा है। देखो देखो, इसकी छतरी तो यहाँ पड़ी है। चलो हम इसे अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, ये ऑटो रिक्शा को तो हमने रेडी कर दिया। अरे बच्चों, ये कौन सी गाड़ी है। ये देखो, ये टायर कितने सुंदर लग रहे हैं। चलो इसे मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं बच्चों। ये देखो, अरे अरे, ये तो सड़क रोलर गाड़ी है। देखो बच्चों, कितनी सुंदर सड़क रोलर गाड़ी। देखो देखो, ये मिट्टी में दबी हुई थी बच्चों। अरे अरे, ये देखो, ये तो ट्रैक्टर गाड़ियां लग रही है। देखो बच्चों, इनके टायर कितने सुंदर है। चलो बच्चों, इन दोनों गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, ये दोनों गाड़ियां तो कितनी सुंदर है। ये तो है फार्म ट्रैक्टर बच्चों, और ये भी है फार्म ट्रैक्टर। देखो बच्चों, यहाँ तो कितनी सुंदर सुंदर गाड़ियां थी। चलो बच्चों, हमें तो उस भूत से हमारे HMT और फार्म ट्रैक्टर के टायर लाने हैं। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी चलो।
अरे अरे रुको रुको ड्राइवर, ये देखो यहाँ पे तो दो दो रिक्शा गाड़ी उल्टी पड़ी हुई है। और ये क्या, इतना बड़ा पानी का खड्डा। और ये देखो यहाँ पे तो एक ट्रैक्टर गाड़ी भी उल्टी है। चलो बच्चों, इन गाड़ियों को हम सीधा कर देते हैं। ये देखो, अरे इस ऑटो रिक्शा गाड़ी का तो पीछे वाले टायर ही नहीं है। चलो बच्चों, इस गाड़ी को सीधा करते हैं। ये देखो बच्चों, इस रिक्शा गाड़ी के भी पीछे वाले टायर नहीं हैं। अरे इन दोनों गाड़ियों के पीछे वाले टायर कहाँ चले गए? चलो बच्चों, अब इस ट्रैक्टर गाड़ी को सीधा करते हैं। अरे अरे, इसका भी आगे वाला टायर नहीं है। लगता है बच्चों इन गाड़ियों के टायर इस पानी के खड्डे में गिर गए बच्चों। चलो चलो जल्दी से इनको बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, इन गाड़ियों के टायर तो हमें मिल गए। ये देखो, इतने सारे टायर इस पानी के अंदर गिर गए थे बच्चों। अरे ये वाला टायर तो इस स्वराज ट्रैक्टर का लग रहा है। चलो इसमें अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, स्वराज ट्रैक्टर के टायर को हमने फिट कर दिया। चलो बच्चों, अब इनके टायर को हम अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इस रिक्शा गाड़ियों को फिट कर दिया। देखो बच्चों, इनके टायर हमने अटैच कर दिए। देखो कितनी सुंदर है रिक्शा गाड़ियाँ बच्चों। चलो चलो ड्राइवर, हमें तो उस बूथ से अपने ट्रैक्टर्स गाड़ियों के टायर लेके आने हैं। चलो चलो। अरे अरे रुको रुको ड्राइवर, यहाँ देखो, यहाँ तो ये गाड़ियाँ कितनी सुंदर लग रही है। लेकिन बच्चों, ये मिट्टी में क्यों दबी हुई है? चलो इनको हम बाहर निकाल देते हैं। लगता है बच्चों भूत ने इनको मिट्टी में दबा दिया। देखो बच्चों, ये तो ऑरेंज कलर की कार है। कितनी प्यारी कार है बच्चों। अरे ये कौन सी गाड़ी है? देखो देखो बच्चों, ये तो ट्रक गाड़ी है। देखो कितनी प्यारी ट्रक गाड़ी बच्चों। ये देखो, अरे अरे यहाँ कौन सी गाड़ी है? देखो बच्चों, इसके टायर कितनी सुंदर लग रही हैं। देखो देखो, चलो इसे भी मिट्टी से बाहर निकाल देते हैं। चलो जल्दी से इनको बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो कंटेनर ट्रक है। देखो बच्चों, कितना प्यारा ट्रक है। चलो इसे वापस यहीं छोड़ देते हैं। अरे अरे, ये देखो, यहाँ तो बच्चों दो टायर पड़े हुए हैं। ये टायर किसके हो सकते हैं? अरे अरे, ये देखो, ये तो किसी गाड़ी का आगे का पार्ट लग रहा है। और ये दो टायर बच्चों, ये किस गाड़ी के हो सकते हैं? और ये यहाँ कैसे आए? अरे अरे, यहाँ देखो बच्चों, यहाँ तो एक जीप खड़ी हुई है बच्चों। देखो देखो, कैसे ये जीप मिट्टी में दबी हुई है। चलो इसे मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ये देखो, अरे अरे बच्चों, लगता है ये आगे का पार्ट ये इसी जीप गाड़ी का है। चलो हम इसमें अटैच कर देते हैं। चलो बच्चों, ये देखो बच्चों, हमने इस आर्मी जीप के आगे का पार्ट अटैच कर दिया। और ये देखो, इसके तो आगे वाले टायर ही नहीं हैं। ये वाले टायर इसी जीप के लग रहे हैं बच्चों। चलो चलो इसमें हम फिटिंग कर देते हैं टायर की। ये देखो, चलो बच्चों, ये इसका दूसरा टायर भी अटैच कर देते हैं। चलो चलो, ये देखो बच्चों, हमने आर्मी जीप को रेडी कर दिया। ये देखो बच्चों, ये आर्मी जीप तो कितनी सुंदर लग रही है। अरे अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ एक खड्डे में तो क्रेन गाड़ी फंसी हुई है। देखो देखो बच्चों, कैसे ये क्रेन गाड़ी इस खड्डे में फंस गई। चलो चलो इसे जल्दी से बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, दूसरी गाड़ी को बाहर निकालने वाली क्रेन गाड़ी खुद खड्डे में फंस गई है। चलो इसे बाहर निकाल देते हैं। ये देखो बच्चों, क्रेन गाड़ी को तो हमने बाहर निकाल दिया इस खड्डे से।
चलो चलो बच्चों, अब हम चलते हैं उस बूथ से हमारे HMT ट्रैक्टर और फार्म ट्रैक्टर के आगे वाले टायर वापस लाने हैं। चलो ड्राइवर। अरे अरे ड्राइवर, ये देखो, यहाँ तो कोई गाड़ी उल्टी पड़ी हुई है। चलो बच्चों, इसको हम सीधा कर देते हैं। ये देखो, ये तो मॉन्स्टर ट्रैक्टर है बच्चों। अरे ये क्या, ये तो हमारे उन मिनी ट्रैक्टर्स के टायर हैं बच्चों। ये यहाँ कैसे आए? लगता है बच्चों भूत ने ये टायर यहाँ इन गाड़ी के नीचे छुपा रखे थे और हमें ये मिल गए। चलो बच्चों, इनको हम ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी से टायर लेकर HMT और फार्म ट्रैक्टर के पास चलो। चलो ड्राइवर। अरे बच्चों, ये देखो, हम टायर लेकर अपने दोनों मिनी ट्रैक्टर के पास पहुंच गए हैं। चलो बच्चों, जल्दी से इनमें हम टायर को फिट कर देते हैं। चलो चलो। ये देखो बच्चों, दोनों के आगे वाले टायर भूत लेके भागा था। हमने टायर को ढूंढ लिया बच्चों। चलो जल्दी से हम टायर को फिटिंग कर देते हैं। ये देखो बच्चों, फार्म ट्रैक्टर तो हमने रेडी कर दिया। चलो बच्चों, अब इस HMT ट्रैक्टर के टायर को हम जल्दी से फिट कर देते हैं और फिर इसे भी रेडी कर देंगे। चलो इसका दूसरा टायर अटैच करते हैं। ये देखो बच्चों, ये HMT ट्रैक्टर भी रेडी हो गया। और बच्चों, ये रही इनकी ट्रॉलियाँ। देखो बच्चों, भूत ने तो इनके टायर लेके भाग गए थे और ट्रॉलियों को मिट्टी में दबा दिया था। हमने टायर भी ढूंढ लिए और ट्रॉलियों को मिट्टी से बाहर भी निकाल लिया। चलो बच्चों, बाय, राधे राधे।